बसमैम असल मैं ह्लाबा और आप देख रहे हैं लिबू किचन यूट्यूब आज मैं आप लोगों के साथ मौसम गरमा में फ्रूटी मैंगो जूस की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ और यहाँ पर हमने लिया है हाफ़ के जी रौ मैंगो लिया है जो कि के कच्ची केवी है ये आधा किलो और यहाँ पर हमने लिया है हाफ के जी जो है मैंगो लिया हुआ है जो पके हुए आम है और साथ में हमारे पास है एक कप शुगर है अगर आप चाहें तो इसको कम और ज़्यादा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर सकते हैं और साथ में हमने लिया है हाफ़ टी स्पून इलायची का पाउडर है और साथ में है हमारे पास एक गिलास पानी तो चलिए अब हम इसको स्टार्ट करते हैं तो गैस पे हमने ऑलरेडी पैन रख दिया है एक अदर सॉस पैन और अब हम इसमें ऐड कर देते हैं मैंगोज़ को ये सब हमने इसके अंदर शामिल कर दिया है अब हम साथ ही इसमें ऐड करेंगे एक गिलास पानी और इसको पकने के लिए हम कर देते हैं ये देखिएगा अभी बार जिसमें साइड में खिनागो पे जो है ना हल्के हल्के से बॉइलिंग आना स्टार्ट हो गई है तो अब हम साथ ही इसमें ऐड कर देंगे कार्डिमम पाउडर अब इसको करते हैं मिक्स मैं इसमें कार्डमम पाउडर से खुशबू के लिए यूज़ कर रही हूँ ये बहुत ही अच्छा फ्लेवर देता है तो इसलिए मैंने हाफ़ टी स्पून ही यूज़ किए हैं ज़रा सी सॉफ़्ट हो जाए तो फिर हम इसमें शुगर ऐड करेंगे जी वीवर्स देखिएगा इसमें काफ़ी सॉफ्टनेस आ गई है तो इसमें काफ़ी उबाल भी आ चुकी है तो अब हम पे जो है इसके अंदर हम शुगर ऐड करेंगे मैं यहाँ पर एक कप के करीब शुगर ऐड कर रही हूँ तो आप अपनी इस अकॉर्डिंग जितना चाहे आप ऐड कर सकती हैं जितना आपको स्वीटनेस चाहिए इसको मिक्स करके तकरीबन पाँच से दस मिनट मजीद पकाएंगे फिर तो उसके बाद हम इसको ग्राइंड कर लेते हैं ये देखिएगा विवर इसमें जो शुगर हमने ऐड किया था वो भी काफ़ी बिल्कुल मेल्ट हो गई है इसके अंदर ही यकजान हो गए हैं सारी चीज़ें तो अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं और उसको ठंडा होने के लिए रख देंगे ये देखिएगा ये जो हमारी कैी थी इसको हमने पका लिया था और ये अब बिल्कुल ठंडा हो गया है तो अब हम इसको जो है ग्राइंडर जार में निकाल कर पीस लेते हैं जी वीवर्स ये देखिएगा ये बिल्कुल अच्छे से जो है जूस बन गई है तो अब हम इसको जो है छन्नी में से छान लेते हैं अच्छे से हमेशा स्ट्राइनर में निकाल लेते हैं इसको ये देखिएगा वीवर्स हमारी जो फगूटी जूस है ये बिल्कुल रेडी हो गई है इसको स्ट्रेनर से हमने स्ट्रेन कर लिया था तो अब हम इसको बंद कंटेनर में शिफ्ट कर लेते हैं और आप इसको एक महीने तक यूज कर सकती हैं तो ये देखिएगा वीवर्स हमने जाग में भर लिया है तो के एक महीने के लिए हम इसको रख सकते हैं और साथ में मैं इसमें गिलास में भी ऐड कर देती हूँ मैंने यहाँ पे थ्री टेबल स्पून ऐड किया है वो भी बड़े चम्मच से में साथ ही हम ऐड कर देंगे आइस क्यूब्स जो कि मेरे पास है ठंडा ठंडा यह फ्रूटी जूस आपका बिल्कुल रेडी होगा तो करते हैं अब हम मिक्स तक आपने मिक्स कर देना है जब तक के इसका जो पानी और फ्रूटी जूस है ये अच्छे से मिक्स नहीं हो जाती तब तक आपने इसको मिक्स करते रहना है तो ये देखेगा व्यूवर ये बिल्कुल मिक्स हो गए हैं बहुत अच्छे से बहुत अच्छे फ्लेवर में है और बहुत ही मज़े की लग रही है तो आप लोग भी जरूर इंजॉय कीजिएगा फ्रूटी जूस का और अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ ये वीडियो ज़रूर शेयर करें, लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा तो इन हम तक मिलेंगे अपने चैनल पर नई वीडियो के साथ तो लाइबा को दीजिए इजाज़त अल्लाह हाफिज़